हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल सोनू कुशवाहा में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप स्टार मेकर पे फ़ोटो अपलोड कैसे कर सकते हैं। अब चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि मेरा फ़ोन है, अब मैं नेट ऑन करूंगा और स्टार मेकर पे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। फिर ये जो स्टार है, इस पर क्लिक करना। यहाँ प्लस का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा जो भी आप सेंड करना चाहते हो, म्यूज़िक, वीडियो, आप जो भी करना चाहते हो वो कर सकते हो। जैसे मुझे फ़ोटो, वीडियो, ये फ़ोटो खोलोगे यहाँ पे आ जाएगा आपका सब। आपको जो अपलोड करना है वो कर सकते हो। जैसे मैं ये फ़ोटो ले लेता हूँ, इसमें से एक, जैसे ये वाली फ़ोटो ले ली मैंने। अब इस पर क्लिक करूँगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दूँगा। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आप और फ़ोटो जोड़ना चाहते हो तो इस पर क्लिक करो, यहाँ से फ़ोटो लो और कर दो, और आप सेंड पे क्लिक कर दो तो आपकी अपलोडिंग चालू हो जाएगी। देख सकते हैं कि आप फ़ोटो अपलोड हो चुकी है। देखो, आप ऐसा करके देख भी सकते हैं आप अपनी फ़ोटो। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे।